Dear students, good morning. I hope you are well and fine. बेटा, आज हम अपनी बुक वीवर्स में स्टार्ट कर रहे हैं चैप्टर 13 लाइटनिंग राम थंडर एव। बेटा यहाँ पर लाइटनिंग क्या है? बिजली का चमकना, और बिजली के चमकने को कहा गया है राम। ठीक है, बिजली चमकने को नाम दिया गया है राम। और थंडर है बेटा बादलों की गड़गड़ाहट, और उसे नाम दिया गया है बेटा एव। ठीक है, तो यहाँ पर बिजली क्या है? राम है, और जो गड़गड़ाहट है ना उसका नाम है ईव बेटा। ठीक है, ईव यहाँ पर मदर का नेम है, मदर के लिए यूज किया है, और राम यहाँ पर उसका सन है बेटा। देखिए बेटा, अब इन ए थंडरस्टॉर्म विच कम्स फर्स्ट द लाइट और द साउंड। क्या कि एक ऐसा तूफान है बेटा जिसमें गड़गड़ाहट के साथ बिजली भी चमक रही है। मीन्स दोनों काम हो रहे, बहुत तेजी का तूफान है जिसमें गड़गड़ाहट भी है और बिजली भी है। ठीक है, अब उसमें ये पूछा गया है कि जब ऐसा तूफान आता है तो लाइट पहले दिखाई देती है या साउंड पहले सुनाई देती है? तो बेटा लाइट हमारी पहले दिखाई देती है, साउंड बाद में आती है। ठीक है, जबकि साउंड पहले पैदा होती है लेकिन लाइट की स्पीड ज़्यादा होती है, इस वजह से लाइट हमें पहले दिखाई देती है, साउंड बाद में सुनाई देती है। ठीक है, आप देखिए, हाउ डू यू फील ड्यूरिंग ए बिग स्टॉर्म। जब एक बहुत बड़ा तूफान आता है तो आपको कैसा महसूस होता है? आर यू अलाउड टू गो आउट एंड स्टैंड इन द रेन। क्या उस टाइम जब तूफान आता है तो क्या आपको घर से बाहर जाने की अनुमति होती है, बाहर रेन में खड़े होने की? ठीक है, बाहर जाने की और बारिश में खड़े होने की इजाज़त होती है? क्या आपके पेरेंट्स अलाउ करते हैं इस बात को? टॉक अबाउट इट इन द क्लास। इसके बारे में अपनी क्लास में बताइए बेटा। ठीक है, तो बेटा इसमें क्या है कि जब भी तूफान आता है ना तो तूफान इतनी तेज़ी से आता है कि हमारे पेरेंट्स हमें अलाउ नहीं करते हैं बाहर जाने के लिए और न ही बारिश में खड़ा होने के लिए। ठीक है, क्योंकि बहुत तेज़ी का होता है बेटा, बहुत भयानक होता है, डरावना होता है। आप देखिए बेटा, आप इसे ध्यान से समझेंगे इस चैप्टर को। लॉन्ग लॉन्ग एगो मीन्स बहुत बहुत समय पहले की बात है, बहुत टाइम पहले की बात है बेटा। थंडर द ईव, गड़गड़ाहट जो ईव है। द मदर शिप, ये कौन है बेटा? मादा मादा भेड़ है, ये माता जी है। ठीक है, और लाइटनिंग द राम, बिजली जो चमक रही है जिसे राम का नाम दिया गया है हर सन, जो कि मदरशिप जो है ना ईव, इसका बेटा है। ठीक है, तो यहाँ पर माँ का नाम क्या है बेटा? ईव है, और बेटे का नाम है राम है। माता कौन है? थंडर है, और राम कौन है? लाइटनिंग है बेटा। ठीक है, ये दोनों ही कहाँ रहते थे बेटा? पहले ये अर्थ के ऊपर रहते थे। मीन्स कि जो बिजली है और जो ये लाइटनिंग जो बिजली है ना, और जो थंडर है गड़गड़ाहट की जो आवाज़ होती है, ये दोनों ही पृथ्वी के ऊपर रहते थे बेटा। ठीक है, आप देखिए, बट लाइटनिंग वाज वाइल्ड एंड फायर्स। क्या? लेकिन जो लाइटनिंग था ना राम, ये बहुत ही जंगली किस्म का था बेटा, और फायर्स भयंकर था। ठीक है, बहुत ही क्या था बेटा? एक गुस्सा, फायर्स मीन एंग्री, गुस्सा भी होता है। ये बहुत ही गुस्से वाला था बेटा, और जंगली टाइप का था, बहुत ही भयंकर होता था ये। ठीक है, वहन ही गोट एंग्री, जब इसे गुस्सा आता, ही गोट ही बर्न हाउसेज, तो ये क्या करता था? घरों को जला देता था। समटाइम्स ही किल्ड पीपल, कभी कभी ये लोगों को भी मार देता था। ठीक है, टू हिज मदर थंडर वुड साउट टू हिम वेरी लाउडली, और जो उसकी माताजी थी ना थंडर, वो बहुत तेजी से चिल्लाती थी। ठीक है, कि उस चिल्लाने का मतलब है बेटा कि जब वो गड़गड़ाहट की आवाज़ आती थी ना तो वो बहुत तेजी से होती थी। पहले क्या होता था कि जो लाइटनिंग है ना, बिजली चमकती थी, और बिजली इतनी तेज़ी से चमकती थी बेटा कि ये घरों तक जला देती थी, और क्या होता था, लोगों को भी कभी कभी नुकसान पहुंचाती थी, मार देती थी। और इसके साथ में ही क्या होता था बेटा, जब ये मदर, जब इसकी मीन्स थंडर की जब आवाज़ आती थी ना, तो ये भी क्या होता था बेटा, ये इतनी तेज़ी से आवाज़ होती थी कि बहुत ही तेज़ी से, बहुत तेज़ी से इसकी आवाज़ आती थी।
आस्किंग हिम टू स्टॉप, और ये इतनी तेजी से आवाज करती थी कि ये क्या कहती थी, अपना जो लाइटनिंग जो इसका बेटा ना उसको ये कहती थी इतनी तेजी से गड़गड़ाहट के साथ कि तुम स्टॉप हो जाओ, रुक जाओ, उसे रुकने के लिए, बिजली को रुकने के लिए कहती थी। देखिए, लाइटनिंग माई सन स्टॉप किलिंग पीपल, और ये क्या कहती थी इस गड़गड़ाहट की आवाज़ के साथ बिजली को कि लाइटनिंग, बिजली मेरे बेटे, स्टॉप किलिंग पीपल, लोगों को मारना रोक दो, छोड़ दो, ठीक है, रोक दो, लोगों को मत मारो, ये ऐसे गड़गड़ाहट की आवाज़ के साथ कहती। लेकिन बेटा जो बिजली थी ना वो बहुत ही गुस्से वाला था, ठीक है, जो राम था बिजली वो बहुत ही गुस्से वाला था। द पीपल कंप्लेंट, कंप्लेंट होता है बेटा शिकायत करना, ठीक है, शिकायत की लोगों ने टू द किंग, राजा को, अबाउट लाइटनिंग बर्निंग द हाउसेज, जब वो लाइटनिंग, जब बिजली घरों को जलाता तो क्या लोगों ने इसके बारे में अपने राजा को शिकायत की कि जो लाइटनिंग है ना ये हमारे घरों को जलाते हैं, ठीक है। अब बेटा राजा क्या करता है, देखिए लोग क्या कह रहे हैं, वी आर वेरी अफ्रेड ऑफ लाइटनिंग, अफ्रेड होता है डरना, क्या कि हम लाइटनिंग से बहुत ज़्यादा डरते हैं। ही बर्न्स आवर हाउसेज, यह हमारे घरों को जला रहा है, ठीक है, जलाता है। ही किल्स आवर पीपल, हमारे लोगों को मारता है। ही सेंड हिम अवे, उसे दूर भेज दो। अब लोगों ने क्या कहा बेटा राजा को, राजा से लाइटनिंग की शिकायत करते हुए कहा कि लाइटनिंग ने क्या किया है, हमारे घरों को जला देता है, ये हमारे लोगों को भी मार देता है, हमें इससे बहुत डर लगता है, इसलिए इसे यहाँ से दूर भेज दो। वो दूर भेजने के लिए रिक्वेस्ट कर रहे हैं राजा से, ठीक है। आप देखिए, द किंग थंडर एंड लाइटनिंग टू हिज, सॉरी, द किंग कॉल्ड थंडर एंड लाइटनिंग टू हिज कोर्ट, क्या कि राजा ने थंडर और लाइटनिंग को, दोनों को अपनी अदालत में बुलाया, ठीक है, कोर्ट होता है अदालत, दोनों को राजा क्या कहता है अब अपनी अदालत में बुलाता है, उन्होंने बुला लिया। अब वो क्या कह रहा है, देखिए राजा ने क्या कहा, लाइटनिंग एंड थंडर यू मस्ट नॉट लिव नियर हाउसेज, क्या कहा उसने कि तुम जो है ना लाइटनिंग और थंडर दोनों ही तुम घरों के पास नहीं रह सकते, तुम यहाँ से दूर चले जाओ। गो टू द एंड ऑफ द टाउन, कहाँ चले जाओ, जहाँ पर हमारा टाउन जो नगर है ना ये ख़त्म हो रहा है ना वहाँ चले जाओ, नियर द फार्म्स, खेतों के पास, ठीक है, खेतों के पास, टाउन से बाहर चले जाओ, वहाँ पर जाकर रहने के लिए कहता है बेटा वो, ठीक है। अब आगे क्या होता है बेटा, बट देयर, लेकिन वहाँ लाइटनिंग बर्न द फार्म्स, अब बेटा लाइटनिंग ने क्या किया, अब वो खेतों में चला जाता है और खेतों में जाने के बाद उसने क्या किया, लोगों के खेतों को जला दिया, ठीक है। अब उसको गुस्सा आया तो उसने क्या किया, वहाँ पर खेत थे तो खेतों को जला दिया, और खेतों में जलाने से क्या हुआ बेटा, लोगों की फसल नुकसान हो गई, ठीक है, फसल को जला दिया और फसल जलने से लोगों के पास सारी फसल खत्म हो गई। सम टाइम ही किल्ड एनिमल्स टू, और बेटा कभी कभी क्या होता था कि जब खेतों में एनिमल्स आ जाते थे ना तो कभी कभी वह उनको भी मार देता था, ठीक है। इस तरह से उसने क्या किया बेटा, खेतों में भी नुकसान करना शुरू कर दिया, लोगों को बहुत नुकसान पहुंचा रहे थे बेटा, ठीक है। पहले वो घरों को, लोगों को जला रहे थे, लेकिन खेतों में जाने के बाद अब वो लोगों की फसलों को जलाने लगे। द पीपल कंप्लेन टू द किंग अगेन, अब बेटा क्या किया कि लोग जो हैं दोबारा से राजा के पास जाते हैं, ठीक है, लोग दोबारा से राजा के पास गए और दोबारा से उसकी शिकायत की दोनों की। लाइटनिंग बर्न्स आवर फार्म्स, लाइटनिंग ने अब क्या किया है, हमारे खेतों को जला दिया है, क्या कहा लोगों ने कि जो लाइटनिंग है ना अब हमारे खेतों को जला रहा है। ही किल्स मैनी ऑफ आवर एनिमल्स, उसने हमारे बहुत से कई एनिमल्स को भी मार दिया है। सेंड हिम फार अवे, इसलिए इन्हें क्या करो, यहाँ से दूर भेज दो, ठीक है बेटा। तो लाइटनिंग ने क्या किया बेटा, अब दोबारा जब उनको खेतों में भेजा गया तो वहाँ पर भी उसने लोगों को नुकसान पहुँचाना स्टार्ट कर दिया बेटा।
ठीक है बेटा, तो ये है, आपको यहीं तक रीड करना है बेटा ये चैप्टर जो है ये बेटा बिजली और आकाश में चमकने वाली बिजली और जो आकाश में बारिश के टाइम जो गड़गड़ाहट होती है ना बेटा, ये उससे रिलेटेड है बेटा। क्या कि पहले ये आकाश में नहीं रहते थे, पहले ये पृथ्वी पर ही रहते थे और इन्होंने लोगों का बहुत नुकसान किया बेटा, घरों को जलाया, लोगों को जलाया, ठीक है। इसलिए जो राजा था उसने क्या किया बेटा, इनको खेतों में रहने के लिए कहा। खेतों में जाने के बाद भी बेटा इन्होंने नुकसान करना नहीं छोड़ा, और जब इसको गुस्सा आता ना बिजली को, तो ये क्या करता, लोगों की फसलों को जला देता और उनके एनिमल्स को मार देता था बेटा। ठीक है बेटा, आपको ये यहीं तक रीड करना है, अच्छी तरह से समझ कर करना है बेटा। ठीक है, यहाँ तक अच्छी तरह से समझ करके रीड करोगे, जो डिफ़िकल्ट वर्ड है ना बेटा उनको अच्छी तरह से समझोगे, अपने पेरेंट्स की हेल्प से डिफ़िकल्ट वर्ड्स को पढ़ना सीखोगे बेटा। ठीक है, ओके बेटा, यहीं तक आपका वर्क है, आज आपको यहीं तक रीड करना है। थैंक्स बेटा।